छोटे छोटे जानवर भी कभी जहरीले सांपों को शिकार कर सकते हैं। ये तो आपने सोचा नहीं होगा, लेकिन हम आपको दिखला रहे हैं कैसे छोटे पंछी क्रिस्टा सिमिरिमा स्नेक ईटर बन चुकी है। इसका काम ही है स्नेक को खाना। हमें भी आश्चर्य हुआ था, लेकिन मैंने सोचा कि मैं आपको ये दिखाऊं। आप इसे देखें कैसे एक लिटिल बर्ड eats the snake. और इसका नाम है क्रिस्टा सेमिरेमा। आप जंगल में किसी को कमजोर नहीं समझ सकते। कौन किस पर भारी पड़ेगा ये कह पाना मुश्किल है। इस तस्वीर ने तो यही साबित कर दिखाया। देखिए, इस तस्वीर को, जिसमें कि एक छोटा पंछी एक जहरीले सांप का भक्षण कर रही है।